अस्सलाम वालेकुम वीवर्स, आई होप कि आप लोग सब खैरियत से होंगे। नज़ला ज़ुकाम को ख़त्म करने के लिए आज मैं आपको गारंटी शुदा नुस्खा बताऊंगी। जिन चीज़ों का आपने इस्तेमाल करना है ये पंसार की दुकान से आपको आसानी के साथ मिल जाएंगी। आपने क्या करना है कि बेर की शक्ल की आप ये देख सकते हैं, ये उनाब है। इसकी आपने गुठली निकाल लेनी है और इसका जो गूदा है, छिलका है, यानी कि ये आपने इस्तेमाल में लाना है। दूसरी चीज़ आपने लेनी है सिपस्तान। ये पत्ते हैं, इस तरह के कांटेदार हैं ये पत्ते। आप ये पत्ते लेंगे और इसको आपने पंसार की दुकान से ही लेने हैं। ये सिपस्तान है, ठीक है, आपने इसका इस्तेमाल करना है। तीसरी चीज़ आपने लेनी है अलसी और चौथी चीज़ लेंगे पिपला मूल, यानी कि जिसे मगा भी कहते हैं, और ये पंसार की दुकान से आपको आसानी के साथ मिल जाएगी। अब आपने कितनी क्वांटिटी में चीज़ों को लेकर दवाई को तैयार करना है। 30 ग्राम आपने पिपला मूल लेनी है और अनाब 100 ग्राम, अलसी 100 ग्राम और सिपस्तान 100 ग्राम। इनको सबको साफ़ सुथरा करने के बाद आपने इसका पाउडर बना लेना है। जब आप पाउडर बना लें, सुबह निहार मुँह आधी चम्मच चाय से या गर्म पानी से आप इसका इस्तेमाल करेंगे। इसी तरह ही रात सोते वक्त आप लेंगे, 2-3 माह इस्तेमाल करें, इंशाल्लाह ताला आपका नज़ला हमेशा के लिए ख़त्म हो जाएगा। और परहेज़ आपने थोड़ा सा ये करना है कि खट्टी और ठंडी चीज़ों से परहेज़ कीजिएगा। ये दवाई आपको बहुत फ़ायदा देने वाली है। जब दवाई आपको फ़ायदा दे दे, अपना फ़ीडबैक ज़रूर दिया करें। आपके प्यारे से कमेंट का मुझे इंतज़ार रहेगा और आपसे दरख्वास्त करती हूँ कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब लाज़मी करें। और फिर अगर आप ये नुस्खा नहीं बना सकते या आपको असली दवाई नहीं मिल पा रही तो स्क्रीन पर दिए गए नंबर पर ऑर्डर करें। बहुत शुक्रिया मेरी वीडियो को देखा सुना। थैंक यू सो मच। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा।